जय पीर दी जी आप सब दा मेरी पीर सरकार चैनल स्वागत है जी संगत हैुरशद सावी देवत्या की देव कृपा होने वाली है सो संगत जी इना सुपन जान तो पहला जेकर तीस चैनल पहली बार हो तो इस चैनल चैनल नबस्क्राइब करके सा परिवार का हिस्सा जरूर बनता जी जे तो मन विच कोई सवाल हैमेंट सकते हो सो संगत जी असी वीडियो नू शुरू करते हाँ जानते हाँ उन्होंने सोलह सुपनिया बारे संगत जी इस दुनिया विच बहुत भगत हैं जिड़े अपने गुरुआ पीर जवी देवत्या मनते दे हैं पर संगत जी इ भगत बहुत घट अजि प्राप्त होंगे जिड़े सचे भगत होंगे बिना कोई लालच तो अपने गुरुआ पीर की इबादत करते हैं भगत पीर बाबा जी अपनी कृपा करते हैं तो इन्हों भगत कई संकेत मिलते हैं जिन्हों तो पता लगता है कि साढ़े ते साड़े पीर मुरशद ज देवी देवत्या की कृपा हो चुकी है ज हो रही है संगत जी ये संकेत सानू सुपन राही मिलते हैं सो संगत जी इसलिए अजियो कुछ सुपने जेकर तो तुसी समझ लेना की तो सब दुख तकलीफा दूर होगी समृद्धि आने वाली है सो संगत जी इन्हों सोलह सुपनिया सुनना जी सो संगत जी हूं अस ग संगत जी सब तो पहला सुपना यह हुंदा है कि सुपने विच गांदा दिसना संगत जी सुपने विच गांदा देखना बहुत ही शुभ मन्या जाता है खास करके जेकर गां तो हाड़े कोल आ रही है जा तुसी गानु कुछ खानु दे रहे हो संगत जी ये सुपने दा मतलब है कि साढ़े ते साढ़े पीर मुर्शद देवी देवत्यादी कृपा हो गई है अते साड़ी जिंदगी विच खुशियां आउन

मतलब स्वीकार कर लिया है साडे ते जो भी मुश्किल आल चुकी है संगत जी ये सुपना बहुत ही शुभ होंगे है इसलिए इस सुपने नू हमेशा गुप्त रखना चाहिदा है

सुपना आवे हमेशा सानू गुपत रखना चाहिदा है सो ऐसी संगत जी चौथा सुपना हूं अस गल कर देवे सुपने दी

ना भी सामू किसी भी नहीं दसना चाहिए हमेशा बगीचे दिखना संगत जी ये सकारात्मक सुपना, सुपना है संगत जी सुपने विच पेड़ ते बगीचे दिखा मतलब है कि साढ़े ते साड़े पीर मुर्शद की कृपा हो गई है

दिखाई देना संगत जी सुपने विच हाथी का दिखना बहुत ही शुभ मनिया जाता है संगत जी सुपने विच हाथी दिखन्दा मतलब है, विच आउन वाली है। मान सम्मान वृद्धि होने वाली हैजक्की का संकेत है संगत जी ये सुपना भी सानू हमेशा गुपत रखना चाहता है सो ऐसी संगत जी अठव सुपना हूं असी गल कर नौवे सुपने की संगत जी नौवा सुपना सुपने विच गेहूं जा अनाज दा देखना संगत जी जेकर तो तो सुपने विच गेहूं जा अनाज दिखाई देता है ता इस दा मतलब है कि तोहडे घर विच कदे भी अनाज दी कमी नहीं होगी इस सुपने दा मतलब है कि तोहडी जिंदगी विच सुख समृद्धि आने वाली है तो जिंदगी सब दुख परेशानियां दूर होने वाली हंस तो एसी संगत जी नौवा सुपना संगत जी सुपने नु भी हमेशा गुप्त रखना चाहिदा है So, दसवें सुपने, दी, संगत जी सुपना सुपने विच चिराग जा जोत दे दर्शन हम तो, तो इसका मतलब है कि ते तो पीर की कृपा है तो द्वारा कीती गई भगती तो पीर मुरशद ने स्वीकार कर ली है तो जिंदगी

संगत जी ग्यारवा सुपना सुपने विच खुद नू जा किसे होर नू पूजा कर दे हुए इबादत कर दे हुए देखना संगत जी ये सुपना बहुत ही शुभ हुंदा है संगत जी जेकर तुसी सुपने विच अपने आप नू जा किसे होर नू इबादत कर दे हुए देख दे होता इसका मतलब है कि तुहाडे जिंदगी विच सब दुख तकलीफा समाप्त होने वाली हन इसका मतलब है कि तुहाडे ते पीड़ा की कृपा हो गई है तो हड्डे द्वारा कीती गई भजन बंदगी पीरा ने स्वीकार कर ली है सो ऐसी संगत जी ग्यारवा सुपना संगत जी ये सुपना बहुत ही शक्तिशाली सुपना हुंदा है संगत जी इस सुपने भी हमेशा गुप्त रखना चाहिदा है सो ऐसी संगत जी ग्यावा सुपना हूं असी गल कर दे हाँ बारहवें सुपने दी संगत जी बारवा सुपना सुपने विच सोने

सुपने नु हमेशा गुप्त रखना चाहिदा है सो ऐसी संगत जी तेरवा सुपना होना सी गल कर दे हाँ चौदहवे सुपने दी संगत जी चौदवान सुपना खुद नु पहाड़ उते चढ़ दे हुए देखना संगत जी ये सुपना बहुत ही शुभ है संगत जी जेकर तुसी अपने आप नु पहाड़ उते चढ़ दे हुए देख दे होता दा मतलब है कि तुहाडे तो जीवन विच उन्नति तुहाडी जिंदगी विच आते संकेत हुन्दा है। संगत जी जेकर आता है तहन हमेशा इस सुपने गुप्त रखना चाहता है सो ऐसी संगत जी चौदवान सुपना हम अल करते हाँ पंद्रहवें सुपने की संगत जी पंद्रवा सुपना सुपने विच सात कोड़े जा सात कोड़े वाले रथ नू देखना संगत ही ये सुपना बहुत ही शुभ हुंदा है संगत जी जेकर तो तो कोडे जा कोडिया वाला रथ दिखता है ता इसका मतलब है कि तो जिंदगी विच सुख समृद्धि खुशिया तरक्की तो मान सम्मानी का संकेत है संगत जी ये सुपना सकारात्मक सुपना हुंदा है संगत जी जेकर तहन तो सुपना आता है ता तो हमेशा इस सुपने गुपत रखना चाहता है है सो ऐसी संगत जी पंद्रह वा सुपना हो गल कर दे है सोलह वे सुपने दी संगत जी सोलह वा सुपना सुपने विच बैठे हुए साप नू देखना संगत जी सुपने विच बैठे हुए साप नू देखना बहुत ही शुभ संकेत मनिया जाता है संगत जी इस सुपने दा मतलब हुंदा है कि तुहाडी तो जिंदगी विच शांति आने वाली है सुख समृद्धि खुशियां आने वाली है तो आने वाले समय विच तरक्की सुपना आंदा है ता तह तो हमेशा इस सुपने नू गुपत रखना चाहता है सो ऐसी संगत जी सोलह व सुपना सो संगत जी वो सोला सुपने पीरा जे देवी होंगे गुरु किरपा हो गई है तो विचो कोई एक सुपना भी आता है ता तहन तो हमेशा ही सुपने नू गुपत रखना चाहिदा है क्योंकि संगत जी जेकर असि इन्ह सुपनिया भी दस देवे सू फल नहीं प्राप्त होगा सो इसलिए संगत जी सामू हमेशा इन्होंपन गुप्त रखना चाहता हा तो लगी होगी समझ लगी होगी सो संगत जी जान तो पहला चैनल न जरूर सबसक्राइब करना जी वीडियो लाइक करना शेयर करना जी कमेंटान जय पीर दरूर लिखना Energy